चलो डॉक्टर आवत है। हाँ हाँ आवत है डॉक्टर क्या बता खिड़की में यार तू हूँ बापा पता नहीं कहाँ कहाँ उड़ी जा तो कम से कम हॉस्पिटल हम तो आराम जल्दी बढ़ाओ। हाँ आवत है डॉक्टर हम तो डॉक्टर परेशान हुई कहन पापा पकड़ चल पकड़ यार तू हमरे सब्र का इम्तिहान लिया था मरबे ते अरे तुम्हें कैसे मार सकी था चलो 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 बैठो बैठो ये बैठो अरे तू तो लेट गए हो बैठे कहाँ अच्छा चलो लेट गए तो लेटे रहो तो बताइए हाँ लेटे रहो लेटे कैन तो बैठ गए लेट ही जावे से बढ़िया लेट जाओ तू ऐसे नहीं कर रुका रे क्या करते खांसी हो ना बप्पा अरे यार तुम एकदम से भगबेल हो रहे हो क्या अपने पापा को बांध के रखे हो? अरे तो डॉक्टर साहब हम भगवेगर हैं तो अपान तो रसरिया खोल के ही इज्जतियां बढ़ाई दियो और नहीं तो क्या? अरे कहाँ गए? बप्पा लियो इज्जत बढ़ाओ नीचे अरे रे खासे हो ना निकलो इधर आओ। कहाँ गए अरे डॉक्टर साहब ना खोले लेकिन खोल दियो आप अरे यार मुझे क्या पता था भाई इनको इतनी तेज खांसी है यार पता। अरे उतरो हमारे यार खुला दिखे अरे डॉक्टर साहब बतिया मान ली है वो तो ना अरे कहाँ गए अरे यार तुम्हारा खांसी है कि बवासीर यार इधर आओ। पता नहीं कौन खांसी हुआ बैठो ही बैठो हाँ बैठो लेट जाओ नीचे बात तो नहीं चला है तुम डॉक्टर साहब अब फिर से लावे पड़ी बनना है जाओ भाई क्या हो यार बात खराब है। उतरो नीचे चला गया पता नहीं डॉक्टर साहब बहुत पछतावा खोल गए एक काम करो इनको ले जाओ हॉस्पिटल में इलाज नहीं हो पाएगा इनको लेके जाओ। डॉक्टर साहब अब अपना सीढ़ी में उतर ना ही पाई है दिक्कत हुआ था अरे नीचवा आएगी यार नीचवा हम कैसे लेके जाए डॉक्टर साहब एक काम करो पापा ना हम तुम कस के पकड़ी था तू खास दियो हमरे एक बार धाई से नीचवा पहुंच जावा जाए खासो अरे कहाँ गए भाई? अरे यार कहाँ कहीं डॉक्टर कहा था कि अब घर के बाहर जाओ तब कहा करी यार हम घर ले चल में अरे लेके चली था और चलो आपकी तो और होम्योपैथिक से दवाई पापा कहाँ गया अरे वो हगा वो एकदम से ऊपर आ जाओ तू ही पड़ा रहो आवे कोई घरे तो खास के पहुंच जाओ भाग